अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, कैसे हो आप सब। मैं हूं अब्दुल्ला और आप देख रहे हैं अब्दुल्ला ऑटो इलेक्ट्रीशियन यूट्यूब चैनल। ये जो गाड़ी है टोयोटा कैमरी है, 2005 मॉडल है, हलीजी है। गाड़ी में प्रॉब्लम है जी, गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही। स्टार्ट इसलिए नहीं हो रही, इसका ICM चेंज किया। ये इसमें अभी नया लगाया, पुराना वाला वो लगा हुआ है। ये देखें, ठीक है। पुराना वाले में मसला ये था कि गाड़ी स्टार्ट हो रही थी लेकिन मिसफायर कर रही थी और मिसिंग करती थी, काफ़ी ज़्यादा उसमें प्रॉब्लम थी। तो इसका जो ECM है वो ख़राब है, उसको तब्दील किया है। तब्दील करने के बाद अब गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही है। देखें, गाड़ी का स्विच ऑन है और ये सिक्योरिटी की लाइट ब्लिंक कर रही है। ये देखें, ठीक है। जब आपका स्विच ऑन होगा ये लाइट बंद होनी चाहिए, अगर बंद नहीं होगी आपकी गाड़ी स्टार्ट नहीं होगी। अब मैं इसको स्टार्ट करता हूँ। ये देखें जी, नहीं हो रहा है, ठीक है। करंट कर रही है लेकिन स्टार्ट नहीं हो रही। जब ये लाइट बंद हो जाएगी तो ये स्टार्ट हो जाएगी। अब इसको मैंने कंप्यूटर लगाया हुआ है, इसमें DTC चेक करना है क्या आ रहा है। सबसे पहले यहाँ से ओके करना है। ये देखें जी, अनमैच की कोड करंट में आ रहा है, तो इसको क्लियर करना है पहले। यस, कोड क्लियर हो गया। गाड़ी का स्विच ऑन है और ये लाइट अभी भी ब्लिंक कर रही है, देखिए, ठीक है। तो अब इसका हल क्या है, इसको पुराने वाले को भी निकालना है और नए वाले को भी निकालना है। ओपन करता हूँ और मैं आपको लैब में जाकर दिखाता हूँ इसके अंदर कौन सा IC आपने तब्दील करना है। उसके बाद हम इसको नए वाले को लगाएंगे, फिर इंशाल्लाह ये जो मसला क्लियर होगा और गाड़ी भी स्टार्ट होगी। ये खोल दें कंप्यूटर दोनों, पुराना भी खोल दो और नया भी खोल दो। ECM ओपन हो गया, तो अब इसको अंदर जाके देखते हैं। इसको ओपन कर लेना, ये वाला आपने कवर, इसके 4 बोल्ट लगे होते हैं। अच्छा जी, ये देखें, हमने इसके अंदर जो IC है सिक्योरिटी वाला उसको तब्दील कर दिया है। ये इसकी लोकेशन है, इसके ऊपर नंबर भी मेंशन किया हुआ है उन्होंने। इसका आप स्क्रीनशॉट ले लें। और ये नए वाले कंप्यूटर का है, इसको हमने साइड पे कर दिया। पुराने वाले का उसके अंदर इंस्टॉल कर दिया। बस सिंपल सा काम है, इसको आपने चेंज करना है और आपकी गाड़ी स्टार्ट हो जाएगी। सिक्योरिटी वाला जो मसला है, कोई प्रोग्राम नहीं करना पड़ेगा। आप गाड़ी के अंदर लगाते हैं और चेक करते हैं। ठीक है जी, IC चेंज कर दिया। और ये नया वाला कंप्यूटर है, पुराने वाले का निकाल के इसके अंदर लगाया। सिक्योरिटी की लाइट बंद हो गई है, वो स्कैनर चाहिए था, कोड चेक करना। ठीक है, मैं बंद करता हूँ। चाबी को बाहर निकाला और ये सिक्योरिटी की लाइट देखें, चाबी निकालने आउट करने पे ये ब्लिंक करनी चाहिए इस तरह। ये देखें, ठीक है जी। ये फोकस करता हूँ, ये देखिए ब्लिंक कर रही है। जैसे ही इसको इन करूँगा ये लाइट बंद होनी चाहिए। बंद है, ये स्विच ऑन किया, लाइट बंद है।
ठीक है जी। अब इसको मैं स्टार्ट करता हूँ। ये गाड़ी माशाल्लाह स्टार्ट हो गई है पहले सेल्फ पे। तो अगर आपके पास टाइम नहीं है, ये आपका सिर्फ 2 से 5 मिनट का काम होता है। आपने आईसी निकालना है जिस तरह मैंने आपको दिखाया है, इसकी लोकेशन भी दिखाई है, और इस तरीके से आपने निकाल के सेम उसी पोजीशन पे लगाना है जिस पोजीशन पे आपने इसको निकाला है। पुराने वाले से निकाल के नए वाले में लगा दें और कंप्यूटर लगाएं, आपका मसला जो है वो क्लियर। अच्छा, आपने इसमें यू बना के पहले वायरें शार्ट की, नहीं हुआ मसला? नहीं हुआ, 2 मरतबा किया। 2 मरतबा किया, ठीक है। तो अभी वो कस्टमर जी वो उसको जल्दी पड़ गई है, वो कह रहा है जी मुझे गाड़ी दे दो, मैं दूसरे गैरेज में लेके जाऊंगा। हमने क्या किया जी, इन्होंने मुझे कॉल किया, हमने 5 मिनट में इसका आईसी निकाला है, डाला है, गाड़ी स्टार्ट है। तो इसका डीटीसी जो पहले आ रहा था वो देखते हैं दोबारा आता है कि नहीं। सही कनेक्ट हो गया। ठीक है, ये ट्रिपल कोड नो डीटीसी। गाड़ी को बंद करता हूँ, एक दफ़ा फिर सेल्फ मारते हैं, ये गाड़ी स्टार्ट हो गई। ठीक है जी, वीडियो पसंद आई है, वीडियो को लाइक कर दें, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।